Hello students, first of all I would like to welcome you all in class 11th. So today I am going to discuss with you the very first chapter of business studies, that is nature and purpose of business. Through this chapter we will be able to understand what really business is. So first of all I would like to discuss the basic concept of business. See, all human beings have some desires and needs to fulfill. In order to get these desires fulfilled, they perform various activities. Some of these activities are performed to earn money and some are performed to get mental or personal satisfaction. See, hum jaise ki yahan pe keh sakte hain ki hum alag alag activities perform karte hain jisse hame alag alag sort of satisfaction milta hai. Like if I am teaching, then I am teaching from the point of view of getting money. But if I am teaching my own child, then I am teaching him in order to get mental or personal satisfaction. So here we can see that some activities which are performed by human have economic benefits. Like here examples are given: working in office, running a shop, practicing as a doctor, while others do not produce that direct economic benefits. Example, cooking, playing, going to school, going to temple. See, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो human being है वो अपनी different sort of satisfaction को fulfill करने के लिए अलग अलग activities perform करते हैं. तो उनमें से कुछ activities ऐसी होती हैं जिनके through economic benefits मिलते हैं, मतलब like we earn money out by performing those activities. And some activities ऐसी होती हैं through which we get mental or personal satisfaction. So first of all we need to understand the types of human activities, कि आखिर ऐसी कितने तरह की human activities होती हैं. See, human activities can be classified into two categories, that is economic activities and non-economic activities. So here I can explain that economic activities are those activities which are undertaken by people to earn money. So कहीं ना कहीं economic activities जो perform की जाती हैं उनके पीछे एक main motive होता है, that is to earn money. So here we can see the example: production of goods in a factory, distribution of goods by wholesaler or retailer, working in a factory, practicing as a doctor, lawyer, working as a teacher in a school. तो कहीं ना कहीं इसमें जितनी भी activities हैं जो हम human being perform कर रहे हैं उनके पीछे जो motive है वो है कि money earn की जाए. So here it is also mentioned that types of economic activities, means कि economic activities कितने type की होती हैं. So economic activities can be divided into three categories: business, profession and employment. So now we need to understand what really is the meaning of business, profession and employment. See, so first of all business. See, business refers to those economic activities in which goods are produced and then sold to satisfy the needs of consumers with the main objective of earning money. तो कहीं ना कहीं business के अंदर जो main motive है वो ये है कि goods और services को prepare किया जाए so that customer की जो भी needs हैं उन customer की needs को fulfill किया जाए, and then to get money out of that and to earn profit. Example, fishing, mining, farming, manufacturing, wholesale, etc. तो कहीं ना कहीं business के अंदर जो work किए जाते हैं वो ये होता है कि हम लोग goods को purchase करते हैं, raw materials purchase करते हैं, फिर उसको अलग different sort of goods में convert करते हैं, and then we sell those goods into the market to satisfy the needs of customers. Now the next is profession. Profession means providing some intellectual services to the customers after acquiring some specialized knowledge in a particular field. For example, अगर कोई person CA है, means chartered accountant, तो कहीं ना कहीं उसने पहले एक chartered accountant की studies complete की, and then he got the certificate from Indian Chartered Accountants of India Institute, and then only he will be able to perform the services. कि कहीं ना कहीं अब वो auditing services provide करता है अपने customers को या companies को. सिमिलरली अगर एक डॉक्टर है तो उसने पहले मेडिकल एसोसिएशन ऑफ इंडिया से कहीं ना कहीं जो भी डिग्री थी वो अटेन की, एंड देन ओनली ही इज एबल टू परफॉर्म ट्रीटमेंट
ऑन द पेशेंट्स. तो कहीं ना कहीं प्रोफेशन एक ऐसा फील्ड है जिसके अंदर सबसे पहले एक पर्सन को स्पेशलाइज नॉलेज गेन करनी होती है एक पर्टिकुलर फील्ड में, एंड देन ओनली ही कैन स्टार्ट दैट पर्टिकुलर प्रोफेशन. नाउ द थर्ड इज एम्प्लॉयमेंट. सी, एम्प्लॉयमेंट मीन्स वर्किंग अंडर अ पर्टिकुलर पर्सन एज पर हिज डायरेक्शंस. मीन्स कि हमें यहाँ पे कहीं ना कहीं एक जॉब मिलती है जिसमें हम एक पर्सन हम एक एम्प्लॉयर के अंडर में जॉब करते हैं, एंड जो भी हमें डायरेक्शंस मिलती हैं हम उस डायरेक्शन के अकॉर्डिंग वर्क करते हैं. तो इसमें एक स्पेशलाइज नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ उतनी नॉलेज रिक्वायर्ड होती है जिस पर्टिकुलर फील्ड में हमें जॉब करनी है. लाइक जो भी हमारी जॉब है उसके अकॉर्डिंग हमारी नॉलेज होनी चाहिए. एंड इन दिस पर्टिकुलर फील्ड our main motive is to earn salary. Like in business, our main motive was to earn profit. Then in profession, we were providing services. So the main motive was to earn fees. And here, in employment, the main motive is to earn salary. So हमने कहीं ना कहीं देखा कि जो economic activities हैं वो तीन types की हैं. First of all, business, in which we produce goods and services and then sell those goods and services to the consumers in order to satisfy their needs with the motive of earning profit. Then in profession, we provide professional services to the customers after getting some specialized knowledge in order to get fees. And then in employment, we acquire knowledge as per our job, and then we do our job as per the directions of our employer in order to get salary in return. Now, after understanding the meaning of economic activities, we need to understand what is the meaning of non-economic activities. See, activities which are performed to get psychological satisfaction or personal satisfaction instead of getting money are known as non-economic activities. Like if I am going to temple, then it means I am going there to get psychological or mental satisfaction instead of getting money. So, इसका जो एक बहुत अच्छा example है वो ये है कि अगर एक teacher school में पढ़ा रहा है, then in that particular case, he is doing economic activity. Because at that particular time, his motive is to earn money. But if he is teaching his own son or daughter at home, then it is an example of non-economic activity, because here he is doing that in order to get psychological or mental satisfaction instead of money. तो कहीं ना कहीं economic activities इसलिए perform की जाती हैं so that we can get money out of that, and non-economic activities are performed to get psychological or personal satisfaction and not in order to get money. So हम यहाँ पे कहीं ना कहीं देख सकते हैं कि हमारी human activities, जितने भी तरह की human activities हैं उसमें दो activities होती हैं. एक कुछ एक्टिविटीज जो मनी अर्न करने के लिए की जाती हैं, और कुछ एक्टिविटीज जो कहीं ना कहीं पर्सनल और सोशल सेटिस्फेक्शन अटेन करने के लिए की जाती हैं. सो नाउ वी नो दैट बिजनेस इज अ पार्ट ऑफ ह्यूमन एक्टिविटी, दैट इट मीन्स इट इज डन टू अर्न मनी. सो नाउ वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड द रियल कंसेप्ट ऑफ बिजनेस और वट रियली बिजनेस इज. सो सी, बिजनेस इज नथिंग देन to purchase and sell goods in order to provide satisfaction to the customers and to earn profit out of that particular process. So here we can see few definitions. Like, business is a human activity directed towards producing or acquiring wealth थ्रू बाइंग एंड सेलिंग गुड्स. सो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि बिजनेस के अंदर क्या क्या ऐसे वर्क परफॉर्म किए जाते हैं. तो बिजनेस के अंदर जो मेन वर्क परफॉर्म किया जाता है वो हम रॉ मटेरियल्स परचेज करते हैं या गुड्स परचेज करते हैं, और फिर उन्हीं रॉ मटेरियल्स को कन्वर्ट करते हैं बाय आफ्टर मैनुफैक्चरिंग इन टू फिनिश गुड्स, या फिर हम गुड्स जो परचेज करते हैं हम उसी को रीसेल करते हैं टू द कस्टमर, सो दैट वी कैन गेट मनी आउट ऑफ दैट प्रोसेस एंड वी कैन अर्न प्रॉफिट. सो कहीं ना कहीं पहले जो बिजनेस को माना जाता था वो ये माना जाता था कि बिजनेस के अंदर हम लोग गुड्स परचेज करते हैं और फिर उसको रीसेल कर देते हैं और फिर इससे हमें प्रॉफिट अर्न होता है. बट नाउ इन मॉडर्न टाइम बिजनेस इज टेकन एज अ इन अ वाइडर कंसेप्ट. Means business includes much other activities also, and those are
फर्स्ट क्रिएटिंग अ कस्टमर फॉर इटसेल्फ मींस बिजनेस का जो सबसे पहला मोटिव होता है वो ये होता है कि हम अपने प्रोडक्ट के लिए मार्केट में कस्टमर क्रिएट करें. सेकंड कन्वर्टिंग इकोनॉमिक रिसोर्सेज इनटू गुड्स एंड सर्विसेज कीपिंग इन माइंड द प्रेफरेंस ऑफ कस्टमर. सी कि जो भी हमारे पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं हम उन रिसोर्सेज को इस तरीके से यूज करें कि जो भी कस्टमर की प्रेफरेंस है जो भी कस्टमर की डिमांड है हम उसके अकॉर्डिंग गुड्स प्रिपेयर करें सर्विसेज प्रिपेयर करें. बिकॉज अगर कस्टमर की डिमांड के अकॉर्डिंग गुड्स और सर्विसेज प्रिपेयर नहीं किए जाएंगे तो अल्टीमेटली वी वॉन्ट बी एबल टू सेल अवर गुड्स. सी इनोवेटिंग न्यू प्रोडक्ट्स और सर्विसेज. सी आज के बिजनेस जो आज का एक एनवायरनमेंट है उसके अंदर ये बहुत ही जरूरी है कि हम अपने प्रोडक्ट्स में इनोवेशंस करते रहें मींस कुछ ना कुछ चेंज लाते रहें. लाइक अर्लियर कहीं ना कहीं मोबाइल फोन्स जो होते थे वो कीपैड वाले होते थे सिंपल फोन होते थे बट अब जो लेटेस्ट फोन आने लगे हैं उसमें कई ऐसे मल्टीपल फीचर्स होते हैं जो पहले के फोन्स में अवेलेबल नहीं थे. तो इन इफ वी वांट टू एग्जिस्ट इन दिस कॉम्पिटिटिव मार्केट देन बिजनेसमैन और अ पर्टिकुलर बिजनेस एंटरप्राइज शुड इनोवेट न्यू प्रोडक्ट्स और सर्विसेज एट अ पर्टिकुलर टाइम इंटरवेल. ओके तो कहीं ना कहीं अगर हम टेक्नोलॉजी इंप्रूव करेंगे नई नई इनोवेशंस लाएंगे तो हम मार्केट के अंदर अपनी एक अच्छी पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं. देन डी मार्केटिंग दीज इनोवेटिव प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज सो दैट दीज कैन रीच द कस्टमर. कि मार्केटिंग मींस कि हम अपने प्रोडक्ट को एडवर्टीज करें. आफ्टर ऑल कस्टमर को ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें कि हमने क्या चेंजेस किए हैं और वो चेंजेस उन कस्टमर्स के लिए कैसे बेटर हैं. सो नाउ वी आर गोइंग टू सी द कैरेक्टरिस्टिक्स और नेचर ऑफ बिजनेस. कि वट रियली बिजनेस इज एंड वट आर इट्स कॉम्पोनेंट्स. सो द वेरी फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ बिजनेस इज इट इज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी. सी हम जानते हैं अभी अभी हमने पढ़ा था कि बिजनेस जो है वो एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है. मीन्स बिजनेस इज परफॉर्म टू अर्न मनी एंड नॉट टू गेट सोशल और साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन. कि कहीं ना कहीं अगर हम बिजनेस करते हैं तो उसके पीछे हमारा मोटिव होता है कि हम मनी अर्न करें सो दैट वी कैन लिव अवर लाइफ इन अ प्रॉपर मैनर और इन अ स्मूथ मैनर. नाउ द सेकेंड पॉइंट इज प्रोडक्शन और प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. कि अगर हम बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस के अंदर जो मेन एक्टिविटी होती है वो कहीं ना कहीं हम लोग अपने गुड्स प्रोड्यूस करते हैं सर्विसेज प्रोड्यूस करते हैं या फिर हम गुड्स परचेज करते हैं इन ऑर्डर टू रीसेल देम. तो यहाँ पे कहीं ना कहीं बिजनेस एंटरप्राइज का जो मेन फंक्शन है वो ये है कि वो रॉ मटेरियल्स परचेज करेगी और रॉ मटेरियल से एक न्यू गुड प्रिपेयर करेगी और देन उस गुड को मार्केट में लॉन्च करेगी या कस्टमर्स को सेल करेगी. या फिर इन केस अगर हम प्रोड्यूस नहीं करते तो हम क्या करेंगे, हम ऑलरेडी मेड प्रोडक्ट्स परचेज करेंगे. जैसे कि एक शॉपकीपर करता है कि एक नॉर्मल शॉपकीपर ऑलरेडी मेड प्रोडक्ट्स परचेज करता है एंड देन उसको रीसेल करता है अपने नॉर्मल कस्टमर्स को. तो यहाँ पे भी बिजनेस के अंदर ये दोनों चीज़ें कवर होंगी. नाउ द थर्ड पॉइंट इज सेल और एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज फॉर द सेटिस्फेक्शन ऑफ ह्यूमन नीड्स. कहीं ना कहीं जो ये बिजनेस किया जाता है उसके पीछे मेन मोटिव ये होता है कि जो भी हमारे कस्टमर्स हैं जो भी ह्यूमन हैं उनकी नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए बिजनेस किया जाएगा. सी फॉर एग्जांपल अगर मैंने कुछ गुड्स खरीदे और मैंने उसको खुद यूज़ कर लिए अपनी फैमिली में यूज़ कर लिया तो इट मीन्स इट विल नॉट बी कंसिडर्ड एज अ बिजनेस प्रोसेस. कि यहाँ पे जो मेन मोटिव है वो ये है कि जो हम गुड्स परचेज करते हैं वो मार्केट में कस्टमर्स को सेल करेंगे to give them satisfaction to satisfy their needs. Now the fourth point is dealing in goods or services on a regular basis. See this is a very important point. कि अगर हम business कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं जो भी हम process follow कर रहे हैं उस business के अंदर उसमें एक regularity होनी चाहिए. Like for example अगर मैं कुछ goods purchase करता हूँ मैं उसको सेल कर देता हूँ but अगर ये एक सिर्फ एक वन टाइम प्रोसेस है then it will not be considered as a business. बिजनेस में हम जो भी प्रोसेस करते हैं वो रेगुलरली बेसिस पे होना चाहिए. कि हम गुड्स परचेज करेंगे फिर उसे सेल करेंगे देन अगेन वी विल परचेज सम गुड्स एंड देन अगेन वी विल रीसेल देम. तो ये जो एक परचेज और सेल का या एक्सचेंज ऑफ गुड्स का प्रोसेस है ये एक रेगुलर बेसिस पे होना चाहिए. अगर मान लो मैंने अपना एक होम परचेज किया और मैंने उसे सेल कर दिया और उस पर मुझे प्रॉफिट हुआ देन दिस इज अ वन टाइम एक्टिविटी एंड इट विल नॉट बी कंसीडर्ड एज अ बिजनेस बिकॉज ये हमारा एक नॉर्मल डेली लाइफ फंक्शन नहीं है. बट इन सिमिलर केस अगर एक प्रॉपर्टी डीलर है
वो हाउसेस परचेज करता है और उसको रीसेल करता है, तो कहीं ना कहीं ये उसका एक रेगुलर बिजनेस है जो वो रेगुलर बेसिस पे परफॉर्म कर रहा है, देन ओनली दिस विल बी कंसीडर्ड एज अ बिजनेस. नाउ द फिफ्थ पॉइंट इज प्रॉफिट अर्निंग. सी दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव ऑफ डूइंग बिजनेस, कि जब भी हम बिजनेस कर रहे हैं ऑल्दो वी आर अर्निंग प्रॉफिट और नॉट, बट हमारा जो मोटिव होना चाहिए वो हमेशा प्रॉफिट अर्न करने के लिए ही होना चाहिए. इट मे हैपन दैट समटाइम वी इनकर लॉसेज इन अवर बिजनेस, बट देन ऑल्सो हमारा जो मेन मोटिव होता है बिजनेस के पीछे वो हमेशा प्रॉफिट अर्न करने के लिए होता है. अगर हमारा हम कोई पर्टिकुलर वर्क कर रहे हैं जिसके पीछे हमारा मोटिव है चैरिटी करना, सो इन दैट पर्टिकुलर केस दिस विल दैट विल नॉट बी कंसीडर्ड एज अ बिजनेस. ओके, देन उसको एक चैरिटी समझा जाता है. लाइक अभी जो पैंडेमिक सिचुएशन चल रही है इंडिया के अंदर, उसमें ऐसे बहुत से लोग हैं जो कहीं ना कहीं जो अदर वेरियस एसेंशियल आइटम्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं टू द पुअर पीपल. तो वहाँ पे उनका जो मोटिव है वो प्रॉफिट अर्न करना नहीं है, वहाँ पे उनका मोटिव है चैरिटी करना. सो इन दैट पर्टिकुलर केस जो वो चैरिटी कर रहे हैं उनको बिजनेस की तरह ट्रीट नहीं किया जाएगा. देन सिक्स, अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न और रिस्क. सी दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बिजनेस, कि जब भी हम बिजनेस कर रहे हैं तो वहाँ पे एक अनसर्टेनिटी फैक्टर है कि हमें पता नहीं कि हमें प्रॉफिट होगा या लॉस होगा. और बिजनेस में हमेशा एक रिस्क रहता है कि लॉस भी इनकर हो सकता है और प्रॉफिट भी हो सकता है. हम कोई भी ऐसा बिजनेस नहीं है जिसको करने में 100% प्रॉफिट ही होगा. सो अनसर्टेनिटी ऑफ रिस्क और रिटर्न इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ बिजनेस, कि जब भी हम बिजनेस करते हैं तो उसके अंदर दोनों ही एलिमेंट इन्वॉल्व होते हैं कि प्रॉफिट भी हो सकता है और रिस्क भी हो सकता है. सो ऐसा कोई भी अगर एक्टिविटी है जिसको परफॉर्म करने में सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट ही होगा, देन उसको बिजनेस की तरह ट्रीट नहीं किया जा सकता, क्योंकि बिजनेस एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें एनीथिंग कैन हैपन. सो दीज ऑल वर द इम्पॉर्टेंट नेचर और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बिजनेस. सो फॉर टूडे योर होमवर्क इज टू रीड ऑल दीज पॉइंट्स वंस अगेन, एंड देन वी विल डिस्कस द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस और गोल्स ऑफ बिजनेस इन अवर नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू.